इन्फिनिक्स नोट 10 साउंड टेस्ट क्वालिटी टेस्ट। तो आज मैं स्पेशली इस इन्फिनिक्स नोट 10 का एक साउंड क्वालिटी टेस्ट करने वाला हूँ एंड चेक करते कि एग्जैक्टली अगर आप इस स्मार्टफोन को लेने का सोच रहे हैं या लेना चाहते हो तो एग्जैक्टली इसका साउंड इसमें कैसा आता है, साउंड क्वालिटी इस इन्फिनिक्स नोट 10 का कैसा है। मैं लास्ट 1 मंथ से इस स्मार्टफोन को यूज़ कर रहा हूँ एंड मेरा इस स्मार्टफोन के साथ में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। तो इतना तो मैं श्योर हूँ कि साउंड क्वालिटी के मामले में आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ या कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होने वाला है, बिकॉज इसमें जो स्पीकर है वो डुअल स्पीकर आता है। तो ऐसे में तो आई डोंट थिंक सो कि आपको साउंड क्वालिटी के मामले में कुछ इश्यू होगा, बिकॉज मैं इसमें ऑलरेडी कई सारे सॉन्ग्स को प्ले कर चुका हूँ। बट फिर भी आप लोगों को दिखाने के लिए इसमें आज मैं इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, बिकॉज जो भी आपके क्वेश्चन है, डाउट्स है, आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इस इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है। वहाँ से जाके आप डायरेक्टली मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर विजिट कर सकते हैं और फॉलो करने के बाद कुछ भी क्वेश्चन हो, कुछ भी डाउट्स हो, डायरेक्टली मुझे पूछ सकते हैं। साउंड क्वालिटी टेस्ट करने से पहले इसके कुछ फीचर्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो डिवाइस है इन्फिनिक्स नोट 10, ये दो वेरिएंट्स में अवेलेबल है, 4 GB रैम एंड 6 GB रैम। 4 GB रैम वाला वेरिएंट आप लेते हो तो उसका 12,000 रुपये के नियर बाय में, और अगर आप 11,000 के नियर बाय में, अगर अगर आप 6 GB वाला रहते तो 12-12,500 के नियर बाय में मिलता है। लेकिन मैं हाईली रिकमेंड करूँगा आप 6 GB रैम वाले वेरिएंट के लिए जाए, बिकॉज ज़्यादा कन्वीनियंट है और इससे आपको मोबाइल में स्मूथनेस, गेम खेलने में एक्सपीरियंस अच्छा मिलेगा। अगर आप 4 GB वाला रैम लोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन में कहीं ना कहीं वो धीरे धीरे लैग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा मोबाइल में रैम होगा उतना ज़्यादा मोबाइल स्मूथली रन करेगा। तो मेक श्योर अगर 1,000 रुपये एडिशनल डाल के आप डायरेक्टली 6 GB वाला रैम का ही वेरिएंट आप परचेस करिए, ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। सेकेंडली, यहाँ पर ये जो स्मार्टफोन उन यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है जो एक तरीके से मूवीज़ वॉच करना पसंद करते हैं, मोबाइल में वीडियोस वॉच करना पसंद करते हैं, बिकॉज इसमें ह्यूज डिस्प्ले मिलता है, 6.95 इंच का फुल HD डिस्प्ले। एंड उसके अलावा यहाँ पर सेकंड आपको बेस्ट ऑप्शन, अगर आप एक गेमर पर्सन है और आप एक बजट सेगमेंट गेमिंग स्मार्टफोन आप सर्च कर रहे हैं, देन इन दैट केस यू कैन गो फॉर दिस इन्फिनिक्स नोट 10 विच इज़ क्वाइट यूजफुल, और आपका पैसा अच्छी तरीके से वसूल होगा। इवन जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं, तो उनके हाथों में तो ये डिवाइस काफ़ी अच्छे तरीके से सूट करेगा, बिकॉज उनका माइंड उसी तरीके से वर्कआउट करता है। इवन अगर आप अपना ऑनलाइन क्लासेस भी लेते हो घर में तो उसके लिए भी ये स्मार्टफोन काफ़ी यूज़फुल है, बिकॉज इसका ह्यूज डिस्प्ले है। तो ऐसे में ऑनलाइन क्लासेस में भी आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल होगा। सो दैट्स इट। अब ये स्मार्टफोन को जब आप हाथ में कैरी करोगे तो ये इतना ज़्यादा हैवी नहीं लगेगा, लाइट वेटेड स्मार्टफोन है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ है जिसमें प्रॉब्लम हो सकता है, वो है ये कि आप इसको वन हैंड से प्रॉपरली ऑपरेट नहीं कर पाएंगे। अगर आप चैटिंग भी करना होगा तो आपको दोनों हाथों से यूज़ करना होगा। तो लेकिन फिर भी इन्फिनिक्स नोट 10 में आपको एक फीचर मिलता है जिसके थ्रू आप इजीली स्क्रीन का जो साइज है उसे आप छोटा कर सकते हो। यहाँ पे वन हैंडेड मोड है, इसका आप यूज़ कर सकते हो एंड इसके बाद आप इसको लेफ्ट एंड राइट में एडजस्ट कर सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी इसलिए मैंने शेयर किया। अब डायरेक्टली इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट चेक करता है, तो इसके लिए डायरेक्टली मैं जाऊँगा यूट्यूब पे एंड कुछ सॉन्ग्स है रैंडम से जो इसमें प्ले करूँगा। सो लेट्स प्ले। ओके, तो ये है इसका एग्जैक्टली साउंड। अब यहाँ पर वॉल्यूम पूरा का पूरा फुल है, फुल वॉल्यूम है एकदम इसका। बंद किया इसका स्पीकर मैंने, बंद किया फिर भी इसका साउंड आ रहा है लिटिल बिट। ऑसम ऑसम। लेट्स अभी दूसरा कोई सॉन्ग प्ले करते हैं। सो
बहुत ही अच्छा है। आई होप आपको साउंड का इसका प्रॉपर जजमेंट आ रहा है। अब यहाँ पर मैं इसको इसका जो पोर्शन है डाउन वाला स्पीकर का ये यहाँ पर है, फिर भी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा आ रहा है। सो इट्स अमेजिंग, सुपर। अब यहाँ पर कुछ इसका एक तरीके से साउंड क्वालिटी में तो आपको पूरा आइडिया हो गया होगा, राइट? बट फिर भी एक बार इसका वीडियो क्वालिटी आप चेक करते हैं कि इसका वीडियो क्वालिटी आपको कैसा मिलता है। इसके लिए कुछ मैं 4 के वीडियोस को प्ले करूँगा। लेट्स कोई भी रैंडम सा वीडियो ले ले तो ये है इसका 4 के। और अगर आप इसमें कोई भी 4 के वीडियो प्ले करो तो सारे 4 के वीडियोस में आपको एक ही रेजोल्यूशन मिलेगा, विच इज़ 1440 पिक्सल्स। इससे ज़्यादा आपको रेजोल्यूशन नहीं मिलेगा, बिकॉज ये इतना ही रेजोल्यूशन अभी फ़िलहाल सपोर्ट करता है। तो ये है एग्जैक्टली इसका 4 के वीडियो का क्वालिटी, विच इज़ क्वाइट ऑसम। यहाँ पे मैं साउंड को प्ले नहीं कर सकता, बिकॉज पॉलिसी के अगेंस्ट। तो अब यहाँ पर मैं इसको प्रॉपर 90 डिग्री शेड के हिसाब से स्टैंड करूँगा। सो लेट्स सी इसका लुक कैसा लगता है। अब यहाँ पर ये प्योरली 90 डिग्री के हिसाब से स्टैंड है परफेक्टली। तो यहाँ पर फिर भी इसका पिक्चर क्वालिटी प्रॉपर तरीके से विजिबल है। मोस्टली स्मार्टफोन्स में आपने नोटिस किया होगा कि जैसे आप अपने मोबाइल को इस तरीके से स्टैंड करते हैं तो मोबाइल का जो पिक्चर है वो इतना ज़रा क्लियरली विजिबल नहीं होता है, जो कि इन्फिनिक्स नोट 10 में यहाँ पर क्लियरली विजिबल हो रहा है। यू कैन सी दैट, एंड दैट आई लाइक दैट वेरी मच। इवन अगर मैं इसको इस तरीके से भी स्टैंड करूँ तो फिर भी इसका पिक्चर क्वालिटी परफेक्ट तरीके से विजिबल है। सो इट्स कम्प्लीटली ऑसम। अब जरा इसमें कुछ गेम को प्ले करके देखते हैं। तो एग्जैक्टली अगर लेट्स एग्जांपल अगर आप इसमें बैटल ग्राउंड बॉल इंडिया गेम प्ले करते हैं तो उसमें आपको साउंड क्वालिटी कैसे मिलता है, ये भी चेक करना तो बनता ही है भाई। इसमें कोई एक रैंडम सा इंग्लिश वीडियो प्ले करता है एंड उसका साउंड क्वालिटी इसमें चेक इट आउट करता है। सो नाउ लेट्स इसमें कुछ एंड ये भी इसका हाईएस्ट क्वालिटी, राइट? तो इट विल लुक लाइक दैट। एंड इसमें भी अगर आप ये अभी ये नॉर्मल से वीडियोस को भी अगर आप इसमें प्ले करते हैं सो इट विल लुक लाइक दिस। तो वो 4 की वीडियो था एंड इसमें अलग था। अब इसमें भी अगर आप साउंड क्वालिटी देखेंगे तो साउंड क्वालिटी इसमें भी काफ़ी अच्छा है। और इसमें आई गेस मुझे नहीं लगता कि इतना कुछ एयरफोन को यूज़ करने की ज़रूरत होगी वॉइस को प्रॉपर सुनने के लिए, बिकॉज वॉइस इसमें प्रॉपर आ रहा है एंड प्रॉपर कैचअप भी हो रहा है। सबसे मेन बात तो है कि इसमें डुअल स्पीकर आता है, ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेजेस है एंड विच आई लाइक दैट मोस्ट एंड मोस्ट। वेल इसका एक और कंप्यूटर है विच इज़ इन्फिनिक्स नोट 10। तो ये इन्फिनिक्स नोट 10 है और ये वाला जो स्मार्टफोन है ये है इन्फिनिक्स नोट 7, जो लास्ट ईयर ही लॉन्च हुआ था। तो इसके कंपेयर में अगर मैं दोनों को कंपेयर करूँ सॉन्ग के मामले में, सो लेट्स अभी दोनों को मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ। सो इट विल लुक। तो सबसे पहले इसमें चेक करते हैं। ये इसका मैक्स साउंड है, ओके। तो अभी ये इन्फिनिक्स नोट 7 में सॉन्ग प्ले हो रहा है। अब ये सॉन्ग को मैं इसमें प्ले करता हूँ। ऑसम। सो
ऑब्वियस ये बात है, साउंड क्वालिटी के मामले में भी इन्फिनिक्स नोट 10 ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू इन्फिनिक्स नोट 7। ऑब्वियसली तो साउंड क्वालिटी के मामले में आपको इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने की है, साउंड क्वालिटी इसमें डबल है, तो ज़्यादा बेटर मज़ा आएगा साउंड क्वालिटी में। इस इन्फिनिक्स नोट 7 को लेकर, आप 10 को लेकर आपको क्या क्या डाउट्स है, क्या क्या क्वेश्चन है, आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। तो इस इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है, डायरेक्टली आप मुझे वहाँ पे जाके विजिट करके कुछ भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। थैंक यू।